अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरा नाम है उस्मान अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी। व्यूअर्स, आज का मेरा टॉपिक टेक्सकोल ई सिरप के हवाले से, जिसका इस्तेमाल बलगमी खांसी को ख़त्म करने के लिए कराया जाता है। वो तमाम मर्द और ख़वातीन जिन्हें मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से उनकी चेस्ट ख़राब हो जाती है, चेस्ट पे बलगम वगैरह हो जाती है, वो तमाम लोग जो स्मोकिंग करते हैं और उनकी चेस्ट पे बलगम हो जाती है, साँस तंग होता है, उठते-बैठते साँस रुकता है, खाँसी आती है, चलते-फिरते उनका साँस फूलता है, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल नहायत मुफ़ीद है। व्यूअर्स, आज मैं आपको टेक्सकोल ई सिरप के बेनिफिट, डोज़ेज़ और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बताऊँगा। आपको बताता चलूँ कि टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की हिदायत पर करें और मेरी इस वीडियो को मुकम्मल देख लें, ताकि टेक्सकोल ई सिरप के गलत या ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपको कोई नुकसान ना हो। तो चलिए व्यूवर्स, जानते हैं टेक्सकोल ई सिरप के बेनिफिट। वीडियो की तफसील जानने से पहले आप दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने मेरा यूट्यूब चैनल उस्मान फार्मेसी सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी नए आने वाली मेडिसिन से रिलेटेड मुफीद और इंफॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। व्यूवर्स, टेक्सकोल ई सिरप, जिसे पाकिस्तान की एक नेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी राजी बना रही है, टेक्सकोल ई सिरप की कंपोजिशन सल्बूटामोल है। टेक्सकोल ई सिरप 120 ml की बोतल में आता है और इस सिरप की प्राइस 159 रुपीज़ है और ये सिरप आपको अच्छे और बड़े मेडिकल स्टोर्स फार्मेसी से बआसानी मिल जाएगा। टेक्सकोल ई सिरप के बेनिफिट्स की बात की जाए तो इस सिरप का इस्तेमाल बलगमी खांसी को ख़त्म करने के लिए कराया जाता है। वो तमाम मर्द और ख़वातीन जिन्हें मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से उनकी छाती ख़राब हो जाती है, चेस्ट पे बलगम वगैरह हो जाती है, उठते बैठते सांस फूलता है, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल नहायत मुफीद है। इसके अलावा वीवर्स, वो तमाम लोग जिन्हें नज़ला ज़ुकाम की वजह से उनकी चेस्ट पे बलगम वगैरह हो जाती है, उनका सांस तंग होता है, रात को स्पेशली उन्हें खांसी आती है, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए भी टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल नहायत मुफीद है। इसके अलावा व्यूअर्स, वो तमाम लोग जो स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट नोशी वगैरह करते हैं और उनकी चेस्ट पे बलगम हो जाती है, बलगम ख़ारिज नहीं होती, उठते-बैठते, चलते-फिरते उनका साँस फूलता है, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए भी टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल नहायत मुफीद है। इसके अलावा व्यूअर्स, वो तमाम मर्द और ख़वातीन जिन्हें पुरानी बलगमी खांसी आती है, खांसी करते वक्त उनका सांस फूलता है, या अगर खांसी आए तो खांसी के साथ जो बलगम खारिज होती है उसमें खून वगैरह होता है, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए भी टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल नहायत मुफीद है। व्यूअर्स, टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल बलगमी खांसी को ख़त्म करने के लिए नहायत मुफीद है। वो तमाम लोग जो मुख्तलिफ़ अक़साम की बलगम को ख़त्म करने वाली खांसी की सिरप इस्तेमाल कर चुके हैं और उन्हें मुकम्मल आराम नहीं आता, तो ऐसे तमाम लोग टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल ज़रूर करें। व्यूअर्स, किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा किया करें। हमारा मकसद सिर्फ़ आपके साथ अच्छी मेडिसिन का रिव्यू शेयर करना है। तो व्यूअर्स, ये थे टेक्सकोल ई सिरप के बेनिफिट्स। अब बात करते हैं टेक्सकोल ई सिरप की डोजेज यानी इस्तेमाल की। तो टेक्सकोल ई सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर्स अपने मरीज़ों को 2 स्पून टीडीएस यानी 2 चम्मच दिन में 2 से 3 बार यूज़ करवाते हैं। व्यूअर्स, टेक्सकोल ई सिरप के साइड इफ़ेक्ट्स यानी मनफी असरात की बात की जाए तो इस सिरप के ज़्यादा इस्तेमाल से आपका जिस्म कांप सकता है, आपके जिस्म में थरथराहट वगैरह हो सकती है, इसके अलावा आपको चक्कर वगैरह भी आ सकते हैं। तो व्यूअर्स, ये थे टेक्सकोल ई सिरप के बेनिफिट, डोजेज और साइड इफ़ेक्ट्स। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की ये छोटी-सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो टेक्सकोल ई सिरप के हवाले से अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो उसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना बहुत सारा ख़्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।